who is a very well-renowned poet and author from Chandigarh. The total runtime जो इस बार हम फेस्टिवल में देने जा रहे हैं वो 10 घंटे का है जी. 10 घंटे के अंदर हम 24 फिल्में दिखाएंगे, 11 देशों में बनी हुई, 4 भाषाओं में बनी हुई. We'll have a very large exhibition display. We'll have more than 100 books on display. We have poetry, we have gatka, we have fitness motivation, we have singing. We have to honor Sikhs for their exemplary humanitarian work. We have a lot of films and books to announce, and then we have a musical concert by the visually impaired. And the host of this year's festival are with me, our founders of Sickness, Gurpreet Kaur ma'am and Vicky Singh sir. So big round of applause. In India. I'll now pass on the mic to Gurpreet ma'am to share her thought on a very important project that we have achieved this year, which will also be highlighted and showcased this year, is the Destination S project Allegory. Ma'am, we would like to hear from you on that. The making of Allegory is based on the travels of the Udasis of Guru Nanak Dev Ji, following his travels exactly as he did them, as recorded in the Janam Sakhis, the earliest Janam Sakhis. In the time when Guru Nanak Dev Ji traveled, he did not have the current geopolitical situation that you do have now. You didn't have the boundaries, political boundaries that you have in these days. What Guru Nanak Dev Ji achieved over 500 years ago is today divided into 9 countries, most of which are not accessible easily. In spite of that, the team tried to follow his udasis to all the places that he visited and give a perspective, first of all, to showcase the places that he went. And in the time that Guru Nanak Dev Ji lived and traveled, he did not really have gurdwaras. The gurdwaras had come and been built since then. So the places that Guru Nanak Dev Ji traveled to were places where, ascetics, disciples, people of faith gathered. So there would be multi-faith sites of Hindus, different branches of Hinduism, Vishnu, Shaivite, and Brahmic temples, Hindu places of worship, Sufi places of worship, and places where ascetics used to gather, including Tilla Jokya and up all the way to Mansarovar. In today's time, they followed the journey safely, and Allegory is the hidden meaning of what did Guru Nanak Dev Ji want to achieve, and what came out of that. So it's a parallel. There's two parallel stories going on. Is one is his journey being documented for posterity, and as well as philosophically, what came out of it, the Vani that came out of it that's recorded in the Guru Granth Sahib, and what is the meaning, and what do we learn from all that? So that is the making of Allegory, and it's really worth it to watch the interview and the short documentary that follows, so that you can learn about the challenges that the makers of this film have gone through. It's actually a docu-series, a 24-part docu-series, about 20 hours edited, and it's available for free on our YouTube channel, thegurunanak.com. And you'll really see amazing, amazing cinematography. You'll see places that you'd never ever be able to go to in your life. And look at what Guru Nanak Dev Ji saw and thought. And that's really important. The message that he came out with of oneness of all human kind. And the future projects, because it's now available in English, so to do it in Punjabi and English so that more people can see it and understand it. Because people who follow Guru Nanak are not just Sikhs, they're people from all over the world, from all different faiths, from different languages and dimensions, and so make it available to them as well. So that is the making of Allegory, a tapestry of Guru Nanak's travels. अगर आप एलिगरी की झलक देखना चाहते हैं तो पीछे बोर्ड लगा है, उसमें आप एलिगरी की झलक देख सकते हैं, और बाकी एलिगरी की झलक आपको सिक्लेंस कल दिखाएगा अपने ओपनिंग सेशन में. बिल्कुल. और अब मैं प्रोग्राम की पूरी डिटेल पढ़ने जा रहा हूं ताकि आपको मिनट टू मिनट पता लग जाए कि कल आप देखने क्या वाले हैं.
सबसे पहले सुबह 11 बजे हमारी ओपनिंग सेरेमनी होगी, जिसको होस्ट किया जाएगा सर्वप्रिय निर्मोही के द्वारा। पहला सेशन फिल्म्स का शुरू होगा 11:30 बजे, जिसमें 5 अंतर्राष्ट्रीय फिल्में दिखाई जाएंगी, जिसकी पहली फिल्म है गोइंग होम पाकिस्तान से, जिसके निर्देशक हैं सलमान आलम खान। दूसरी फिल्म है ज्योति कसूरी वॉकिंग इनटू द अननोन यूएसए, डॉक्टर निकोल रंगनाथ द्वारा बनाई गई फिल्म। तीसरी फिल्म है लॉस्ट इन ट्रांजिशन यूएसए की, जिसके डायरेक्टर हैं माइकल सिंह। चौथी फिल्म है द मेकिंग ऑफ एलेगरी प्रोग्राम, जिसके बारे में अभी गुरप्रीत कौर मैम ने बताया, जिसका निर्देशन और प्रोडक्शन अचीव किया गया है सिक्लेंस प्रोडक्शंस द्वारा, लॉस्ट हेरिटेज प्रोडक्शंस द्वारा और अमरदीप सिंह। और ये अभी इंग्लिश में अवेलेबल है, जिसको बहुत ही जल्द हिंदी और पंजाबी में भी उतारा जाएगा। पांचवी फिल्म रहेगी द स्टोन दैट हिट महाराजा फ्रॉम यूनाइटेड किंगडम, जिसके निर्देशक हैं तीरथ सिंह और हरिंदर सिंह। उसके बाद हमारा परफॉर्मेंस सेगमेंट 1 शुरू होगा, जो कि 1:30 बजे से शुरू किया जाएगा, और उसकी पहली और इनके और इसे होस्ट किया जाएगा लिली स्वरण मैम द्वारा, और इसकी शुरुआत होगी पोएट्री रीडिंग से फ्रॉम हर रिसेंटली रिलीज्ड बुक रिपलिंग मून बीम्स। उसके बाद बुक लॉन्च किया जाएगा ज्वेल्स फ्रॉम सिख विजडम अ जर्नी ऑफ डिस्कवरी बाय हरिंदर सिंह, जो कि सिखलेंस पब्लिकेशंस द्वारा रिलीज की जाने वाली है। उसके बाद बुक पे चर्चा होगी अगेंस्ट ऑल ऑड्स बेस्ड ऑन लोंगेवाल हीरो ब्रिगेडियर कुलदीप सिंह चांदपुरी ऑफिशियल बायोग्राफी बाय हरदीप सिंह चांदपुरी एंड गुरजोत कले। उसके बाद परफॉर्मेंस सेगमेंट की क्लोजिंग दी जाएगी, पहले तो प्लेबैक ऑफ द ट्रेलर ऑफ फूडी, जो कि हाल ही में बहुत ही बेहतरीन किताब पंजाबी में रिलीज की गई है, और फिर पोएट्री रीडिंग यूजिंग लॉस्ट वर्ड्स ऑफ पंजाबी बाय वेरी सीनियर एडवोकेट जतिन सरवान, जिनकी अभी रिसेंटली बुक रिलीज हुई है। उसके बाद फिल्म सेशन 2 शुरू होगा 3 बजे से, जो कि प्रोजेक्ट एस इनिशिएटिव्स, जो कि सिक्लेंस फिल्म ग्रांट्स देते हैं यूनिवर्सिटी चैपमैन यूनिवर्सिटी में और वेरियस इंटरनेशनल यूनिवर्सिटीज में, बच्चों को एंकरेज करने के लिए कि वो सिख सब्जेक्ट मैटर्स पे या सिख प्लेसेस पे या ह्यूमन सब्जेक्ट मैटर्स पे फिल्में बनाएं। और ये किसी भी धर्म के किसी भी उम्र के लोग होते हैं जिनको ये ग्रांट्स इशू किए जाते हैं, बस वो यूनिवर्सिटी प्रोग्राम्स के साथ कनेक्टेड रहने चाहिए। तो ये प्रोजेक्ट एस एक वो इनिशिएटिव है, प्लस इंटरनेशनल सबमिशंस जो सिक्लेंस हर साल रिसीव करता है वो भी सेगमेंट में दिखाई जाएंगी। तो एक प्योरली इंटरनेशनल सेगमेंट है जिसमें 13 फिल्में दिखाई जाएंगी। पहली फिल्म रहेगी सीकिंग बैलेंस ऑस्ट्रेलिया से, डायरेक्टर हैं इनके बेंजामिन एलन। दूसरी फिल्म है पाइप ड्रीम्स मलेशिया से, जिसके डायरेक्टर हैं समंथा आंद्रे एंड माइकल बार्क। तीसरी फिल्म है स्मॉल फिश बिग पॉन्ड थाईलैंड से, जिसके डायरेक्टर हैं जैक सैंपल एंड मैथ्यू टैनर। नौवीं फिल्म है गुरु नानक देव जी इन लद्दाख यूनाइटेड किंगडम से, जिनके डायरेक्टर्स हैं तीरथ सिंह एंड हरिंदर सिंह। दसवीं फिल्म है नैरी द टेलर थाईलैंड से, जिसके डायरेक्टर हैं केलेन कैगोलू एंड कैला समर वेस्टू। ग्यारहवीं फिल्म है अनमोल फ्रांस से, जिसके डायरेक्टर हैं डैरल ब्लाउन जैकलिन डैंग जॉर्डन पेडो वर्टस एंड समंथा थॉमस। बारहवीं फिल्म है ब्रेकिंग द साइलेंस यूएसए से, समंथा एंड्रे द्वारा निर्देशित एंड कैरी बेरीगल। तेरहवीं फिल्म है आइडेंटिटी कैनेडा से, जिसके डायरेक्टर हैं सिमरन सोहन। चौदहवीं फिल्म है स्टिल यूनाइटेड किंगडम से, जिनके डायरेक्टर्स हैं मोर अबालक ब्राइस कैरियर एंड एमी गोयरी। पंद्रहवीं फिल्म है द विजन, जो कि एनिमेशन है यूनाइटेड किंगडम से निहाल प्रोडक्शंस द्वारा। सोलहवीं फिल्म है द लोन गुरु ऑफ पशुपतिनाथ, जिसे रिसीव किया गया है नेपाल से, इनके डायरेक्टर्स हैं समंथा एंड्रे एंड माइकल बार्क। सत्रहवीं फिल्म हैव यू फॉरगॉटन मी कनाडा से, जिनके डायरेक्टर हैं बलजीत सांगरा। अठारहवीं फिल्म है टॉप नॉट और नॉट यूनाइटेड किंगडम से, जिनके डायरेक्टर हैं माइकल जेनकिंस। उसके बाद इवनिंग में परफॉर्मेंस सेगमेंट 2 शुरू किया जाएगा, 5 से 6 बजे के बीच का समय है, पूरी प्रोग्राम लिस्टिंग बाहर लगी हुई है। सबसे पहले गतका परफॉर्मेंस होगी बाय शहीद बाबा दीप सिंह जी गतका अखाड़ा। उसके बाद बॉडी बिल्डर्स और फिटनेस एंथुजियास्ट स्टेज पे चढ़ेंगे और लोगों को अपना जलवा दिखाएंगे। बाय गॉड ये सेशन आपको मिस नहीं करना चाहिए शाम का। और 78 साल के त्रिपत सिंह जी, जो इस वक्त टेलीविजन सेंसेशन है, इनके पास लगभग 500 पुशअप्स एक बारी में लगाने का रिकॉर्ड है, वो उस वक्त हमारे साथ आएंगे, वो जो स्टेज पे चढ़ के करेंगे। तो आई होप 500 पुशअप लोग गिन लें, बट मुझे लगता है वो लगा देंगे। ठीक है, इंस्पायर करेंगे यूथ को टुवर्ड्स अ हेल्दी लाइफस्टाइल एंड गुड एंड सिंपल लिविंग।
उसके बाद वेटरन पंजाबी सिंगर डॉली गुलेरिया जी और उनके डॉटर सुनैनी शर्मा स्टेज पे ग्रेस करेंगे। उसके बाद फिल्म सेशन 3 जो कि क्लोजिंग फिल्म सेगमेंट है, 6 से 8 बजे तक चलेगा, जिसमें इंडिया में बनी हुई सिग्नेंस प्रोडक्शंस की और इंडिया में रिसीव की हुई इंडियन सबमिशंस को दर्शाया जाएगा। ये जो प्रोग्राम है, जो ये डेस्टिनेशन एस फिल्म्स के अंडर आता है, जो भी सिग्नेंस वेरियस कंट्रीज में प्रोड्यूस करती है फिल्म्स, तो इंडिया जो हाईलाइट है वो इवनिंग सेगमेंट में इंडियन ऑडियंस के लिए चलाया जाएगा। सबसे पहली फिल्म है डार्क विजडम, जिसके डायरेक्टर हैं हरजीत सिंह ओबरॉय। 20वीं फिल्म फेस्टिवल की है जिंदगी का दस्तूर, ये एक म्यूजिकल है जिसे डायरेक्ट किया है परनीत मेहर कौर ने। 21वीं फिल्म है पीसफुल माइंड, शांत मन, जिसके डायरेक्टर हैं प्रदीप सिंह। 22वीं यूनाइटेड सिख मिशन इंडिया के आई कैंप्स के ऊपर बनी फिल्म है, जिसे सिकलेंस प्रोडक्शंस द्वारा बनाया गया है। 23वीं फिल्म है 84, जिसका निर्देशन ओजस्वी शर्मा ने किया है। और 24वीं फिल्म है सरबत दा पला, जो कि पंजाब में सबसे बड़े स्तर पे लगने वाले लंगर और लंगर की किचन के ऊपर बनाई गई फिल्म है, जो कि गुरुद्वारे के बाहर जो लंगर बन रहा है। एक तो गुरुद्वारे में जो लंगर बनना सब मिसाल देते हैं, लेकिन गुरुद्वारे के बाहर जो सबसे बड़ी किचन फैसिलिटी है, जो कि सारे पंजाब के सिविल हॉस्पिटल्स को फ्री ऑफ कॉस्ट खाना भेजती है गरीबों के लिए, उसके ऊपर बनी फिल्म है सरबत दा पला, वो दिखाई जाएगी। वो इस फेस्टिवल की क्लोजिंग फिल्म रहेगी और इसका भी निर्देशन ओजस्वी शर्मा ने किया है। इसके बाद रिकग्निशन और लॉन्चेस का सेगमेंट शुरू होगा, जो कि 8 बजे शुरू होगा। और इस वर्ष हम बहुत सारे नया सिख हस्तियों को, जिन्होंने एग्जेम्पलरी ह्यूमैनिटेरियन वर्क किया है, इतने सालों से करते आ रहे हैं, उन्हें हम ऑनर करेंगे। और सबसे पहले हम ऑनर करेंगे सरदार फौजा सिंह जी को, जो कि 111 वर्ष के हैं, वो सिकलेंस के पेट्रन हैं। और सर पे फिल्म अनाउंस की जाएगी, फौजा सिंह गोइंग द डिस्टेंस, जिसका पोस्टर आप यहाँ पे देख सकते हैं। उसके बाद ऑनर किया जाएगा बहादुर सिंह जी को वन बीट ग्रुप से, रशपाल सिंह टिंसा जी यूनाइटेड सिख मिशन टीम को फॉर एग्जेम्पलरी ह्यूमैनिटेरियन वर्क इन हेल्थ केयर, एनवायरमेंट एंड सोशल वेलफेयर, प्लस धन श्री गुरु रामदास जी लंगर सेवा फॉर एग्जेम्पलरी ह्यूमैनिटेरियन वर्क इन हंगर एलिवेशन, जो कि उन्होंने इतनी बड़ी किचन एस्टैब्लिश की हैं और खाना दे रहे हैं फ्री में। और परमिंदर सिंह, जिनकी आप आर्ट एग्जीबिशन देंगे, जिन्होंने पंजाब के इतिहास को रेयर आर्टिफैक्ट्स के थ्रू, वेपन्स को बचा के, लगभग 18,000 से ज़्यादा कॉइन्स के थ्रू बचा के, इतने सालों 6th century BC से लेके अब तक जो उन्होंने संभाला है, उसके लिए उन्हें ऑनर किया जाएगा। प्लस सिकलेंस उनके ऊपर एक फिल्म भी बनाएगी, जो कि अनाउंस की जाएगी। और बुक लॉन्च, बुक कवर का लॉन्च होगा सरदार रशपाल सिंह ढींसा जी पे, जिसका टाइटल है सिल्वर लाइनिंग द जर्नी ऑफ रशपाल सिंह ढींसा। इस बुक कवर को आप आजा प्रेस कॉन्फ्रेंस में देख सकते हैं। और सिकलेंस का यूट्यूब चैनल फॉर्मली इन दिग्गजों के आगे अनाउंस किया जाएगा उनके आशीर्वाद से, ताकि आप सब लोग देख सकें। उसके बाद परफॉर्मेंस सेगमेंट 3, जो कि जिसके बाद फेस्टिवल क्लोज किया जाएगा, वो 8:30 बजे 8:15 बजे जैसी सेगमेंट होता है हमारा, शुरू की जाएगी। और ये स्पेशल परफॉर्मेंस रहेगी द म्यूजिकल आइज द्वारा, जो कि एक विजुअली इम्पेयर्ड बैंड है, उसमें हमारे 2 कंपोजर्स सिख कंपोजर्स हैं। और वो कैसे इतना अच्छा शानदार म्यूजिक बनाते हैं, ऐसी कंपोजिशंस लिखते हैं, गाते हैं, मेरी दरख्वास्त है आप सब लोग आएँ और उस चीज़ को एक्सपीरियंस करें। और फिर हमारी क्लोजिंग सेरेमनी और वोट ऑफ थैंक्स। और इसके बाद मैं हाईलाइट करूंगा कि हमारे यहाँ बाहर एग्जीबिशंस क्या क्या लगेंगी। पहली एग्जीबिशन लगेगी आर्ट एंड हेरिटेज के ऊपर परमिंदर सिंह जी द्वारा, वर्ल्ड्स फर्स्ट कॉइन, जो कि 6th century BC से है, वो कल डिस्प्ले करेंगे। तो अगर आप, मतलब मेरे को तो इससे पहले हिस्ट्री का कोई कॉइन नहीं याद, पर अगर किसी को याद है तो वो या तो बता दे या तो कल आके जरूर देख दे। प्लस और जितनी भी डायनेस्टीज महाराजाओं के दौरों के द्वारा जो भी कॉइन्स थे, जो भी कलेक्शन है, वो कल सारी दिखाई जाएगी। लगभग 40 से ज़्यादा एंशियंट मैन्यूस्क्रिप्ट डिस्प्ले पे लगेंगे और पेंडू सभ्याचार के बहुत सारे आर्टिकल्स आपको देखने को मिलेंगे। फिर यंग आर्टिस्ट है रवनीत कौर, उनके लगभग 30 से ज़्यादा स्केचेस और पेंटिंग्स डिस्प्ले की जाएंगी। रवनीत कौर मुकेरियाँ होशियारपुर से आ रही हैं अपना एग्जीबिशन शो करने। फिर डॉक्टर कमल संधू कैलिफोर्निया यूनाइटेड स्टेट से अपनी एग्जीबिशन लेके आ रही हैं, जो कि दर्शाएगी एम्पावरिंग कम्युनिटीज थ्रू
क्रिएटिव एक्सप्रेशन ऑफ सिख ट्रेडिशन एंड वैल्यूज। उसके बाद टेक्नोलॉजी का दौर है, तो हम एनएफसी टेक्नोलॉजी का एक पेपरलेस बिजनेस कार्ड जो कि सिख एंटरप्रेन्योर्स ने बनाया है वो कल फेस्टिवल में दर्शाया जाएगा। सिख लेंस पे 100 से अधिक किताबें शोकेस की जाएंगी मल्टीपल ऑथर्स और ऑर्गेनाइजेशंस द्वारा, जिनमें ऑर्गेनाइजेशंस जिन्होंने बढ़ चढ़कर हिस्सा लिया है वो है सिख लेंस पब्लिकेशंस, आत्म प्रकाश सोशल वेलफेयर काउंसिल, धर्म ग्रंथ स्टॉल गुरुद्वारा श्री तेग बहादुर साहब सेक्टर 34 चंडीगढ़ और ब्राउजर लाइब्रेरी चंडीगढ़, और बहुत सारे ऑथर्स हैं, अगर मैं गिनूंगा तो 100 से अधिक हो जाएंगे, तो इन सब की बुक्स देखने आप कल जरूर आए। थैंक यू सो मच। अब एक दिन में इससे ज्यादा नहीं कर सकते थे, तो सोच रहे हैं कुछ और भी करेंगे, बट आई नाउ गिव द माइक टू आवर फाउंडर ऑफ सिख लेंस विकी सिंह जी, और बताएंगे कि सिख लेंस की इस साल की इंडिया में क्या विजन रहने वाली है। थैंक यू ओजस्वी फॉर वंडरफुल इंट्रोडक्शन एंड एक्सप्लेनिंग द प्रोग्राम डिटेल्स। सो इस साल हम लोग थोड़ा एक्सपैंड कर रहे हैं, एक हमने नया इनिशिएटिव स्टार्ट किया है लास्ट ईयर, इट्स कॉल्ड सिख लेंस कम्युनिटी वॉइसेस। हम ऐसी ऑर्गेनाइजेशंस को ढूंढ रहे हैं जो बहुत अच्छा काम कर रहे हैं पर उनकी डिजिटल वॉइस नहीं है, मतलब उनकी फिल्म नहीं बनी हुई। सो हम अपनी फंडिंग से उन लोगों की फिल्म्स प्रोड्यूस कर रहे हैं। सो जो लास्ट फिल्म आपको देखने को मिलेगी सरकत का भला, दे आर फीडिंग 100,000 पीपल पेशेंट्स अराउंड ग्रेटर पंजाब, करीब 200 किलोमीटर पे उनके ट्रक्स जाते हैं, सुबह ब्रेकफास्ट लंच डिनर सर्व करते हैं, एंड दे आर वेरी कमिटेड और बहुत अच्छा काम कर रहे हैं, बट उनकी कोई डिजिटल प्रेजेंस नहीं थी, और जब भी उनसे बात करो तो वो कहते हैं कि असी गुरु की सेवा कर रहे हैं, साड़ा काम चल रहा है, बट पीपल लाइक दैट दे आर सो मोटिवेटेड दैट हाउ कैन वी हेल्प देम डिजिटली टेकिंग देम फ्रॉम 100,000 मील्स टू मे बी 200,000 मील्स। अब उसके लिए इन द डिजिटल एज वी नीड फिल्म्स, क्योंकि फिर बड़ी कंपनियां उनके साथ जुड़ सकती हैं जो घी बना रही हैं, लेंटल्स हैं, अमूल बटर पीपल, दे गेट टू नो कि भाई ये अच्छा काम कर रहे हैं, उनको वो डोनेट कर सकते हैं चीज़ें। सो वो फिल्म हम लोग अनाउंस कर रहे हैं एंड यू विल बी एबल टू सी दैट फिल्म। एंड एक फिल्म और है उसी तरह जो कम्युनिटी वॉइसेस से हम लोगों ने बनाई है, रशपाल सिंह डींसा के ऊपर, यूनाइटेड सिख मिशन, दे आर डूइंग 40-50 आई कैंप्स और ऐसे ऐसे जगह पे कर रहे हैं जहाँ पे ओल्ड बुजुर्ग लोग अफोर्ड नहीं कर सकते और उनके कैटरेक्ट ऑपरेशंस, ये फिल्म के थ्रू उनको हम लोग हेल्प कर रहे हैं टू गो टू कंपनीज लाइक एल्फॉन, क्योंकि उनका ज़्यादा एक्सपेंस है मेडिसिन में, और फिल्म के थ्रू दे कैन रिक्रूट मोर volunteers, more funding can come in from Bill and Melinda Gates Foundation, क्योंकि उन लोगों के लिए पहुंचने के लिए we can send them a film, this beautifully is crafted and they are a legit organization here, so ये उपराला हम और expand करेंगे and इसमें हम लोग और organization देखेंगे, ओजस्वी की team थोड़ा work करेगी to bring out more organizations. And then there is another organization which we have looked at it in Lakhimpur area. It's called One Beat, and they are also doing health and humanitarian work. And then we also want to expand once the COVID is over to start training Sikh youth with the digital voices. Our other program is it's called Sikh Lens Digital Voice Program. हम बच्चों को train करते हैं. Or that training we want to expand so that these next generation Sikh youth can learn about filmmaking. Thank you. Thank you. Thank you. अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे इस साल लगभग 1.2 मेगावाट 1200 किलोवाट का सोलर पावर प्लांट का प्रोजेक्ट इंस्टॉल किया गया है रूफटॉप श्री हरमंदिर साहब दरबार साहब में, वीर बाबा बुड्ढा साहब जी तथा तरन तारण में, बाबा दीप सिंह जी गुरुद्वारा अमृतसर में।
अगर आप ये एग्जीबिशन छोटी सी जो है यहाँ पे लगी है, हालांकि कल फेस्टिवल में बहुत बड़ी एग्जीबिशन होगी, ये उसका ट्रेलर है, अगर आप आके देखेंगे तो सारे सोलर पैनल्स जो कि इंस्टॉल हुए हैं, उसका पूरा कैंपेन, उसकी फंड रेजिंग के पीछे जो डिजिटल वॉइस क्रिएट करने का जो हाथ था वो सिकलेंस प्रोडक्शंस का था, क्योंकि इन ऑर्गेनाइजेशंस ने तो सेवा उठा ली, लेकिन लोगों तक उसको लेके जाना और लोगों से फंड रेज करना कि ये एक रिन्यूएबल एनर्जी का प्रोजेक्ट है जिससे स्टेट की दरबार साहब की 33% इलेक्ट्रिसिटी की सेविंग हो सकती है, इतना कार्बन फुटप्रिंट एमिशन डिक्रीज हो सकता है, तो वो अचीव करने के पीछे इतना बड़ा कैंपेन, उसकी प्रिंसिपल फोटोग्राफी, उसकी एरियल शॉट्स, उसकी पूरी फिल्म बनाने का भी पूरा दायित्व जो था वो सिग्नेंस के पास था, तो वो भी आप उसकी झलक यहाँ आप देख सकते हैं। हाँ, वो झलक दिखानी थी मैंने पहले की, एक तो आई है, दिखाओ जरा थोड़ा सा पीछे, ये देखो जी, ये तो इनमें से एक है। दो साल वर्ल्ड में कितना फिटनेस को लेके बढ़ावा है, तो त्रिपत सिंह देखिए मुकाम हासिल किए हैं, 78 साल की उम्र में वर्ल्ड रिकॉर्ड बना रहे लोग, सज्जाद फौजा सिंह लेके आ रहे हैं फेस्टिवल में, मतलब इनसे ज्यादा बड़े अगर कोई हस्ती सिख कौम की है तो सरदार फौजा सिंह सुपर कोई नहीं है। ह्यूमैनिटेरियन एफर्ट को इस बार हाईलाइट करने का बहुत बड़ा गोल है हमारा फेस्टिवल में, वो है। और इस बार हमारी फिल्म का काउंट, क्योंकि हमारे पास प्रोग्रामिंग फिल्मों को लेके 6 घंटे की ही है, 24 फिल्में ही उसमें फिट आ पाई, लेकिन हमने नंबर ऑफ कंट्रीज को ज्यादा इन्वाइट किया, तो इस बार 11 कंट्रीज से सबमिशन है, पिछली बार 6 से 3, इस बार 11 कंट्री, ताकि बाहर कंट्रीज में भी जो इन सब्जेक्ट मैटर्स पे फिल्म बन रही है उन्हें हम इंडिया में दर्शा सकें। जी मैम, पिछली बार आपके साथ बहुत अलग हुए थे जी, एक बच्चा भी आपको लेके आया है यूपी से जी सर, जी मैम, इस बार कुछ ऐसा नहीं लेके आ रही आप? नहीं मैम, बच्ची है रवीन कौर, उसका बहुत अच्छा आर्ट है, वो आप आके देखेंगे, प्लस हम हेरिटेज एंटी कॉइन कलेक्शन लेके आ रहे हैं, 18,000 कॉइन्स की। कहाँ का रह गए? अहमदगढ़ पंजाब। लेकिन चंडीगढ़ में पंजाब में बाहर के भी ऐसे लोग हैं, नहीं मैम हमने इनवाइट किया, उन्हें भी अप्लाई करना पड़ता है हमारे पास कि वो एग्री करने चाहिए हमारे फेस्टिवल में डिस्प्ले करने के लिए, जब हम ओपन कितने कॉइंस रहेंगे, कितने देशों के रहेंगे? नहीं है सारे मैम, इंडियन रियासतों के कॉइंस है सारे, 6th सेंचुरी BC से लेके अब तक के, अब ये 6,000 साल पीछे जा सकती है, उस दौरान जितनी भी डायनेस्टी के कॉइंस है इसकी झलक कॉइंस की आपको वहाँ टेबल पे मिलेगी मैम, 7वीं से 8वीं सदी से लेके अब तक, 6वीं सदी, 6th सेंचुरी BC से लेके जितने भी महाराज एंटी कॉइन्स, एंटी कॉइन्स में हम लगभग 100 साल पुराने कॉइन को भी आज की डेट में एंटी कॉइन में, प्री ब्रिटिश एरा को एंटी कॉइन में गिना जा सकता है, आपके सामने कॉइन्स है मैम सारी रियासतों के। इसके अलावा जैसे पिछली बार आपने पाकिस्तान का कहीं ना कहीं हिंदुस्तान और पाकिस्तान का प्यार दिखाया था जी, लेकिन इस बार तो पहली फिल्म मैम गोइंग होम पाकिस्तान की है, फर्स्ट फिल्म नहीं मैम पहली फिल्म है, और एलेगरी इसमें जो फिल्म हम दिखा रहे हैं वो गुरु नानक साहब पाकिस्तान, अफगानिस्तान, ईरान, इराक, जिन देशों में पब्लिक जा ही नहीं सकती वो इस बार हम लेके आ रहे हैं यहाँ पे। बहुत लंबा नहीं, आप 2 दिन का भी कर सकते थे मैम, 2 दिन के लिए अगर हम लोग हमारा सपोर्ट दें, जो फेस्टिवल को करने में खर्चा जाता है अगर हम 2 दिन करेंगे तो ग्रेजुअली हम कर करके अपनी कैपेसिटी बढ़ा रहे हैं, क्योंकि 11 बजे से रात 9 बजे तक मैम लोग अपने, अगर हम सारा कुछ एक ही टाइम में कंसंट्रेट करते हैं तो क्राउड बहुत ज्यादा हो जाता है, क्राउड को इक्वली डिस्ट्रीब्यूट करने का भी ये जरिया है कि पूरा दिन हमने ओपन रखा है, लोग अपनी मर्जी से आए, अपनी पसंद की फिल्में देखें और जो शो उनका देखना उस टाइम पे वो आए, इट्स अ फ्री एंट्री फुल डे, दर्शक तो अपनी मर्जी से आए, लेकिन पत्रकार का मान वो भी बता दीजिए ताकि मैम जब आपको वक्त मिले आप आ जाओ, इसलिए पूरा दिन रखा है ताकि आप सुबह दोपहर शाम देख 11 बजे से लेकर रात 9 बजे तक कौन सा कहाँ से क्या निकल जाए पता नहीं होता ना मैम, यही फिर आप जाते हैं, हम घटाएंगे हम बढ़ाएंगे, अगर हम 2 दिन रखेंगे तो आप कितने दिन आएंगे, आप यहाँ पे बताएं डेली आएंगे, तो फिर मैम हम बताइए, अगर फेस्टिवल हफ्ते हफ्ते के होते हैं तब भी हम करते हैं, रोज फेस्टिवल 3 दिन का होगा क्या 3 दिन छपेगा नहीं वो? ओके सो कैलिफोर्निया में जो हमारा फेस्टिवल होता है वो 4 दिन का होता है, ठीक है, सो आवर गोल इज नेक्स्ट ईयर, मैं ओजस्वी से ऑलरेडी बोला है वी कैन स्टार्ट 2 डे फेस्टिवल, सो चलिए कोई बात नहीं, जब वहां पे होगा तो वहां पे लेकर ले आएंगे।
Thank you so much. सुमेश ठाकुर जी हैं दैनिक जागरण से. सुमेश ठाकुर जी दैनिक जागरण. मैम आप जब भी आए हम आपको वहाँ मिलेंगे. ये पैरा आपको मिलेंगे जी. हमारे लिए तो मुश्किल है ना. नहीं आप तो इसीलिए मैं पूरे देते हैं. आप कभी भी आ जाए ना. ये तो फ्रीडम है. खबर तो आपकी एक लगेगी. ज्यादा ज्यादा तीन कॉलम की बात. तीन चार कॉलम की. मुझे मैम आप जब काम में वक्त लगे आप आ जाओ. पूरा दिन इसीलिए रखा है हमने. सर बात वही है ना. खबर कहाँ से निकलेगी ये आपको नहीं पता. मुझे भी नहीं. देख के पता नहीं. हो सकता है मैं पहला सोच के आऊँ और हो सकता है तीसरा. देखिए फिल्म फेस्टिवल तो कहीं भी होगा पूरा दिन ही होगा. टाइमिंग नहीं होगी उसमें आप किसी भी वर्ल्ड फिल्म फेस्टिवल में जाएं. फेस्टिवल पूरा दिन होते हैं. सुबह चाहे आप किसी भी जाएं आप कहीं भी जाएं सुबह 10 बजे से लेकर रात 9 बजे तक. तो मैम प्ले कितने आ रहे हैं आप देखो. एक दिन में हम 24 फिल्में ला रहे हैं फिल्मों की. क्योंकि मैम स्क्रीन लग रही है तो डेली प्रोडक्शन को वाइबल बनाना थिएटर को और फिल्मों में स्केल ऑफ प्रोडक्शन में बहुत फर्क है. थैंक यू मैम. जैसे कि कोरोना चकाल चल रहा है कोरोना पर ऐसी कोई मूवी बनाई. नहीं सर कोरोना में जो सेवा हुई है उस पर फिल्म बनी. सरबत दा कला कोरोना में भी हुआ है जब लोग अस्पतालों में थे तो कवर हो जाता है. कोरोना में मतलब सरबत दा कला उसका एक हिस्सा है. कोरोना में आंखों के कैंप भी लगे थे कि लोग तो बीमार हुए हैं सिर्फ कोरोना से नहीं हुए. भूख भी लगी लोगों को और इलाज भी चल रहे थे. तो फिल्में जब किस संस्थाओं ने आके उन पर काम किए तो वो उन पर बनी फिल्में हैं जो हम दिखा रहे हैं. सर्विंग ह्यूमैनिटी. पंजाब में एक गुरु ग्रंथ साहब की बेअदबी हुई इस पर भी कोई ऐसी मूवी ऐसा कोई सीरियल बनाया. नहीं सर ये पंजाब में इन सब्जेक्ट्स पे देखिए सर जो फिल्में बनती हैं ना उन्हें बनने में लगता है वक्त. तो जो फिल्में बनानी शुरू की वो पिछले साल से शुरू हुई. उससे पिछले साल बनते बनते 1.5-1.5 साल लगता है. बेस्ट फिल्में सिलेक्ट होती हैं फिर वो यहाँ. तो वेरी रिसेंट टॉपिकल चीज़ों पर एक सेलुलॉइड फिल्म बनाना इतना ठीक नहीं माना जाता क्योंकि वो चीज़ हुई फिर उस पर कॉन्ट्रोवर्सी क्यों कोई करे. तो ये फिल्म वही गोल है ना टू प्रमोट ह्यूमैनिटी पीस. तो ऐसे सब्जेक्ट मैटर्स कुछ देर तक शायद हम नहीं भी टच करेंगे. सिख ने ऐसे कोई मूवी बनाई जो अभी लॉन्च होने वाली हो लेटेस्ट. सारी फिल्में सर 24 की सारी सिख सब्जेक्ट मैटर्स पे ही है. एलिगरी गुरु नानक देव जी पे है. गोइंग होम जो सिख हेरिटेज पाकिस्तान में है उनके ऊपर है. हमारा कैलेंडर है महाराजा रणजीत सिंह स्पोर्ट इन लाहौर. महाराजा रणजीत सिंह का फोर्ट तो लाहौर में ही है सर. अब इंडिया में तो है नहीं तो वहीं पर शूट करने गए वहीं से लेके आए. सरबत दा कला इतनी बड़ी सेवा हो रही है होशियारपुर में पूरे पंजाब में सिविल हॉस्पिटल्स में फ्री फूड दिया जा रहा है उसके ऊपर फिल्म बनी. निःशुल्क आंखों के कैंप फ्री सर्जरी कैटरेक्ट की हो रही हैं पूरे पंजाब में उसके ऊपर फिल्म बनी. तो ऐसे बहुत सब्जेक्ट मैटर्स हैं जिनके ऊपर फिल्म जो सिख्स फ्रांस में यूरोप में ऑस्ट्रेलिया में मलेशिया में थाईलैंड में इतनी कंट्रीज में एग्जिस्ट करते हैं वो वहाँ क्यों गए और वहाँ उन्होंने क्या काम किया उसके ऊपर फिल्में बनी. और जसवीर जी जैसे आप यहाँ किले राजा रणजीत सिंह के मैं भी उनकी उससे जुड़ी हुई हूँ तो इसलिए थोड़ा ज्यादा पता है. किले उसके हिमाचल में आती है. मैम हम लाहौर क्योंकि यहाँ पे लाहौर का हेरिटेज लेके आए हैं पर वहाँ पे राजा रणजीत सिंह का अलाइव है. और इसके अलावा एक तो मेरे गाँव में लेकिन वो तो खत्म है खंडा बन गया खत्म है वो हार बन चुका है. लेकिन कांगड़ा में अच्छा आप उसको कर सकते हैं कवर अप. मैम एक्चुअली वो भी हम करेंगे आप इंट्रोड्यूस करेंगे तो हम वहाँ भी जाएंगे. डेफिनेटली कांगड़ा का किला बहुत मशहूर है. हाँ जी सर लास्ट ईयर भी हमने सर लास्ट ईयर भी थे और उससे लास्ट ईयर भी थे. सर 24 सारी नई फिल्में ही हैं जो मैंने क्रिएट की हैं. लास्ट ईयर आ गई है. नहीं नहीं सर 24 फिल्में नवी फिल्म आने सर नहीं सर. थैंक यू मैम.